बहुत दुख हो रहा है यार। तो हमने सोचा इनको नहर में, बड़ी नहर में आज़ाद करने के लिए चलें जी, देते हैं। ओए तुम अंदर क्या कर रही हो भाई? अंडा वगैरह तो नहीं दिया तुम्हें? चलें इसको देखते हैं कि इसने अंडा तो नहीं दे दिया। घोंसला वैसे मैंने वो रखे थे ना, खेला कि तुम्हारे ओ बेबी नहीं कर रहा क्या है। शोर बहुत कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज कहते हैं मिलाक चीरो देखें यार, सब डाक से तो कितना एंजॉय कर रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा हैवी रेन हुई थी, बारिश हुई थी बहुत ज़्यादा, सारे दिन और कल सारी रात चलती रही है बारिश, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्यारे से बारिश हुई। देखें सारे दरख्त गीले गीले हो गए हैं और दीवारें बहुत गीली हैं। बहुत प्यारा मौसम वैसे हो गया। देखें हल्की हल्की हवा भी चल रही है। देखें माशाल्लाह। मैं फार्म में इंटर हो चुका हूं और मैं अभी हमारी गोश्त की ये जो हमने कल लगाई थी दोस्तों, जहाँ अंदर बारिश जा रही थी, बहुत ज़्यादा सख्त बारिश थी, इस तरह ऐसे जा रही थी तो हमने ये लगा दी और गोटी आराम से खड़ी हुई। जैसा कि इसको कहाँ रखना है उतार के, इसको साइड पर, जैसा कि मैंने आपको बताया, अभी इनका जो पक्का बंदोबस्त करने वाला है, ये बस अचानक ही आई हैं और इनका फिर बंदोबस्त पहले हमने नहीं किया हुआ था, तो इंशाल्लाह ऐसा से हो जाएगा। माशाल्लाह देख कितनी हैप्पी हैप्पी हैं। और जिस हिसाब से छोटी है ना माशाल्लाह, इसकी देखें हमने ये गाने बनाई है, इस घर में डाली है, माशाल्लाह कितनी क्यूट लग रही है। तो मैं सोच रहा हूँ इसको कोई नाम वगैरह भी रखते हैं। माशाल्लाह लाडो अब गोट है जो इनको नहीं मारते। चले हम यार मैं क्या सोच रहा हूँ इधर इधर आने दो, इधर टपने दो मुझे। हाँ जी तो यार मैं क्या सोच रहा हूँ कि अभी हमारा जो फार्म है इसकी हालत देखना कितनी बात से बदतर हो गई है। इसकी मैंने सफाई पहले करें बताया था आज। यार, ये भूसा सा है, इसको ना बकरे वगैरह शौक से ऊपर बैठती हैं। यार तो वो तो ठीक है, लेकिन अभी ये मैं कहता हूँ सफाई करते हैं इसकी। इसकी सफाई चल अभी करेंगे। चलो देखते हैं, सोचते थोड़ी हैं। सी इसको अभी धूप इसको लग साइड में जाए, करें, थोड़ा खुश्क हो जाए, फिर इसको उठा देंगे हम। तो अभी इसको उठा के कहाँ हाँ रखते हैं। इसको हम उठा देते हैं और इनको। माशाल्लाह बेर, हमारी बेर ने दोस्तों बेर उठा लिए हैं। ओ वाह माशाल्लाह, देखें ये देखो दोस्तों, छोटे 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 बेर। बेर अब उठा रही है माशाल्लाह। और वाह रैबिट रैबिट को निकाला है, वो इधर आ गए हैं जी। देखें सारा कुछ गीला हुआ पड़ा है। अब मास्टर केज के अंदर की भी आपको अपडेट देते हैं, वो भी अंदर से थोड़ा सा गीला हुआ है और अंडे शंडे भी और दिखाते जो हैं। दोस्तों आज का हमारा जैसा कि टॉपिक है कि आज हम आपको अपनी बतख का हार्वेस्टिंग एग्स और अपनी मुर्गी के वो आपको दोनों दिखाते हैं, उनके अपडेट देते हैं, क्या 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 सूरत हाल है, कितने कितने दिन हो गए हैं, बच्चे बांध रहे हैं नहीं बांध रहे, पूरी अपडेट आपको मिल जाएगी आज। और यार इधर ये दुनिया के सबसे बड़ी मक्खी दिखाऊं, ये देखें जी। ओए होए होए, ये मक्खी बैठी है जी कीकर पर। बहुत देर हो गई, भाई ने सुबह से देखी थी, कहता अभी भी बैठी है। चलो बैठ रहे हैं, सर्दी लगी हुई इसको। तो सबसे पहले यार भाई कह रहे हैं आप ना इस कीकर पर चलो, छोटे वाले पे, इसको ना ऊपर से काट दो। तो उसको मैं ऊपर चढ़ के ना काटता हूँ, इधर से कहीं से ऊपर इसको काटते हैं और बकरियों को भी डालते हैं। और काफ़ी ना माशाल्लाह बड़ा हुआ खड़ा है, तो इसलिए चलते हैं कुल्हाड़ी शुल्हाड़ी लेकर आते हैं, तो काट देते हैं भाई इसको। तो हाय गाइस, तो मैंने ये शर्ट डाला है और अब मैं चलने लगा इसके चोटी पर। चलो जी, अभी हसीबुल्ला ऊपर चढ़ रहा है और हसीबुल्ला वो वाली शाख हुई सारी काट रहा। चलो भाई जी, तो अभी हसीबुल्ला शुरू हो गया। जी तो एक शाख हसीबुल्ला ने काट लिया है और उसको अभी नीचे फेंकने की भरपूर कोशिश कर रहा है। बकरी के सर में लगती आके तो फिर देखो दोस्तों यार, अभी हसीबुल्ला काट रहा था और जो हमारे कुल्हाड़ी साहब है वो ये आई पड़ी है कुल्हाड़ी के पास। कुल्हाड़ी के आगे यार चेक करो उनका प्यार, वो कुल्हाड़ी कहती मुझे इतनी दूर क्यों भेजा, कुल्हाड़ी के पास आई पड़ी है कुल्हाड़ी। जी तो अब इस कुल्हाड़ी को मैं नीचे नीचे दबेगी सारी, इसको अभी मैं सेट करके वापस हसीब को देता हूँ। ये तो ये दूसरी शाख भी आ चुकी है। मैं तार को साइड पे कर रहा था और अचानक ही माशाल्लाह देखे इतनी बड़ी शाख। और हमारा चेक करे कीकर बेचारा ना इस साइड से तो इतनी बड़ी इतनी दूर तक आई हुई थी ना, तो कीकर बेचारा सुनसान हो गया इस साइड से। चलो भाई इसको आप तसल्ली से काट के नीचे गिराओ जी। तो फाइनली जो है कि हमारा संगोला काट के नीचे आ चुका है और हमारा मोटा था यार, ये देखना हाथों पे क्या हो गया, दाने बन जाते हैं। ओए तो काफ़ी ज़्यादा देख रहे हैं
था, बड़ी मुश्किल से कटा है और इतना बड़ा है माशाल्लाह। देखें खरगोश भी बहुत शौक से खा तार रहे में पकड़ते रहे, लेकिन जब मैंने काटा भाई उधर था, ये तार के ऊपर ही आ गया। वही ना, ये और दोनों माशाल्लाह तार रैबिट खा रहे हैं हाँ, माशाल्लाह। और मैं शुरू से देख रहा हूँ फूल कि खा रहे हैं, माशाल्लाह। फूल नहीं, वो पत्ता भी खा रहे हैं इसके। फूल भी खा रहे हैं पत्ते माशाल्लाह। छोटी बकरियां हैं ना, छोटी घोट है ये। ये भी माशाल्लाह शौक से करेगा। अभी ये यहाँ पड़ा रहेगा तो अभी और जोर चले टाइम प्यारे आधा दोस्तों करके को डाल डक्की देंगे। के अंडा के अपडेट वगैरह देते हैं और वो हाँ दिखाते चले, हैं अब कि हम प्यारे वहाँ दोस्तों। चलते हैं आज अपने जो मेन हमारा टॉपिक है उसकी तरफ। नहीं देखा हमारा ये केज। इसकी यार पार्टीशन दोस्तों तकरीबन दीवारें मुकम्मल हो गई हैं। इसकी पार्टीशन बस ऊपर छत रहती है, तो वो उसकी तो छत डाल देंगे ना, तो वो वाला एक अलग छोटा सा खुदा बन जाएगा और इसकी अलग डाल देंगे, तो ये केज के अंदर पार्टीशन हो जाएगी। या फिर इस तरीके से ठीक है, क्योंकि ना डकी इधर आती है और चिकन का जहाँ दिल जाए, चाहे चिकन किसी को मारती वगैरह नहीं है और चकोरे भी नहीं तो आती इसको हैं। क्या हुआ, पढ़ाई क्यों इतनी सुस्त है? ओ हाँ, इसको सुबह से जो दवाई दी है हमने, दवाई दी है ना, हाँ इंशाल्लाह भाई ये ठीक हो इंशाल्लाह बेहतर जाएगी। हो जाएगी। तो चले अब अंदर चलते हैं। चलें जी, देखते हैं। ओए तुम अंदर क्या कर रही हो भाई? अंडा वगैरह तो नहीं दिया तुम्हें? चलें इसको देखते हैं कि इसने अंडा तो नहीं दे दिया। बन गया अंदर? घोंसला वैसे मैंने वो रखे थे ना, तिनके रखे। तिनके थे। अंडा नहीं है भाई। वही मैंने यहाँ से बैठी है जैसे बिल्कुल अंडा दिया इंशाल्लाह। यकीन ऐसे ही हमें गुड न्यूज़ मिलेगी कि हमारे पिज्जा ने भी अंडे दे दिए। अगर एक दफ़ा इन्होंने अंडे दे दिए ना, तो फिर माशाल्लाह इनकी बहारें हो जाएंगी इधर, ये भी कम पाट जाएगा, फिर हम इंशाल्लाह इनको ऊपर ले जाएंगे। ओए माशाल्लाह सोई पड़ी है, सोई। ये वो डकी थी जो मैं कहता था ये सेवा नहीं लेती। ओए वो शरारती हो तुम लोग, मिलने से ओए गुस्सा गुस्सा मेरे से मिलने से बाद नहीं आती, जो अंडे दी रखती है माशाल्लाह, और अंडे हम उठाते नहीं हैं, इसके नीचे ही पड़े रहते हैं, चाहे वो चकोर आकर दे चाहे ये दे। अब चकोर रहेगी नहीं, इसको मैं बाहर ले जाऊंगा और आपको थोड़ा सा मैं अंडे दिखा भी देता हूँ। और वो देखें आपको एक थोड़ा सा नज़र आ रहा है। ओए वो क्या चीज़ पड़ी भाई, ये गुस्से बहुत होती है, डिस्टर्ब बहुत होती है, इसलिए ना मेरा दिल नहीं करता। वो देखें अंडे आपको नज़र आ रहे हैं ना माशाल्लाह, कितने छोटे छोटे हैं चकोर वाले, और इसके भी हैं। और प्यारे दोस्तों हम उठाते इसलिए नहीं है क्योंकि जैसे जैसे बेबीज़ निकले ना, और फिर ऊपर से चकोर ने भी सेवा लेना है। जो बेबी निकले ये लेकर खड़ी हो जाएगी इंशाल्लाह, फिर जो अंडे बच गए वो चकोर से वाले बाद में ले लेगी। और वो डब्बी से उठाने तो भाई तुम्हें डिस्टर्ब कर रही है, आराम से खड़ी ना हो जाना। ये देखो ये पड़ी, ये देखो माशाल्लाह अंडे पड़े हैं। एक दिन ऐसे ही घूमने मिलेगा इंशाल्लाह कि तुम्हारे ओह बेबी निकल रहा हो। एक दिन ऐसे सरप्राइज़ हमें मिलेगा कि माशाल्लाह बेबी निकल रहे हैं। तो अभी चलते हैं चिकन की तरफ, और इंशाल्लाह ये खड़ी होगी तो आपको सारे अंडे नीचे से मैं दिखाऊंगा। अभी वो ना बैठी है, और वैसे भाई धूप नहीं है, तो चलते हैं अभी। ओके जी, आराम से बैठो, इंजॉय करो। तो माशाल्लाह देखें अभी इधर वो चकोरे होती हैं, इधर से उनको बाहर निकाल देते हैं, इधर फिरती रहती हैं, और वो ना इधर से इधर नहीं आ सकते क्योंकि उनको पार काटे हुए हैं, तो इसलिए वो जो इस दीवार को ना क्रॉस नहीं कर सकती। तो अभी माशाल्लाह ये सब चिकन भी अंदर है, इनको अभी बाहर ही निकाला हुआ, और बारिश वगैरह आई थी। ये थोड़ा सा देखें इधर गीला हो गया है, ये देखें बहुत बारिश आई है, बहुत ज़्यादा आई है। दोस्तों को बताया नहीं कि सारी रात होती रही है। नहीं, अभी तक बारिश की अपडेट भी दो ना यार, मैंने नहीं बताया अभी। वही सारी रात होती रही है, देखें कल सारा दिन होती रही, अभी भी ये पानी खड़ा है, बहुत बारिश हुई है। और देखिए अंदर भी सारा ना गीला हो गया। अभी ये वो धूप का नाम लिया, धूप हाजिर हो गई धूप। ये देखिए पानी गिर गिर के ना इतना बड़ा इधर से ना गड्ढा टोया सा लग गया है। ये इधर का लगाए थे, इधर से पानी नीचे आता रहा, वरना दीवार से नीचे आता था और अंदर चला जाता था। और उस साइड से भी सेट किया, इस साइड से भी कल बारिश में मट्टी लगाई थी, और बारिश में व्लॉग नहीं बना सके। और हाँ ये सारी जगह फुल हो गई थी। ये वही ये भाई कह रहे हैं कि दिखाओ खाली, ये देखें हमने खाली स्पेशल बनाई ताकि इधर वाला पानी इधर आए और इधर से फिर बाहर निकल जाए। बहुत बारिश आई थी कल, और फिर जैसा कि आपको पता है हमारी चिकन उधर थी, लेकिन बारिश बहुत ज़्यादा आई, उधर भी पानी आ रहा था, तो उसको मैंने इधर रख दिया इसको मैंने। और इसका ये डब्बा इतना प्यारा था, जिन प्यारे दोस्त ने देखा इसको सेवा दिया था। और भाई चुप हो जाओ, अब सारा ये टूट गया, ख़राब हो गया। तो अभी ये खड़ी हुई थी कुछ तकरीबन हाँ 2 घंटा 2 हो गए हैं कि ये ना बाहर निकली थी, इसने खाया पिया और फिर आके ये बैठ गई है। तो इसके भी अंडे में थोड़ा सा दिखाया था, मुझे डिस्टर्ब काफ़ी ज़्यादा चीज़ें होती हैं, मेरा दिल बिल्कुल भी नहीं करता किसी चीज़ को मैं डिस्टर्ब करूँ। तो चलें आपको आपके लिए मैं ना दिखा देता हूँ आपको। देखो मैं शोर बहुत कर रहा हूँ। डक्की के भी इसके नीचे हैं, चकोर के भी हैं, इसके अपने भी हैं, और माशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह के कम से सब हैच हो जाएंगे, सब बेबी निकलेंगे। तो बैठी रहो आराम सुकून से। हो जाए टोकरा स्पेशल पड़ा है, रात को इसको ऊपर करा देता हूँ मैं। देखें अभी धूप निकल आई है,
तो एक दफ़ा अच्छी खासी धूप निकलना ताकि ये सारा कुछ खुश्क हो जाए यार। बहुत नमी हो गया और नमी में वैसे भी जरासीम ज़्यादा फैलते हैं। अल्लाह खैर। हमारी छोटी ये मुझे बहुत क्यूट लगती है माशाल्लाह। ये इसका हम कोई नाम रखें, प्यारा सा क्यूट सा इसका नाम रखते हैं हम घोनो। घोनो। हाँ ये भी ठीक है। और लाडो माशाल्लाह माशाल्लाह यार, इनसे इतनी अच्छी दोस्ती हुई है कि इनको मारने का नाम लेती। यार आपको एक बात बताऊँ यार दोस्तों, ऐसे पता नहीं क्या हो रहा है। ये देखें, उठाना भाई थोड़ा सा टोकरा उठाना। जो कि हमारा फीमेल कुमा है, इतने दिन हमारे पास रहा, वो गुम हो गया। और कल बारिश के दौरान हमें कुमी मिल गई, मतलब फ़ीमेल। कल हमें फ़ीमेल मिली और हमारा जो मेल है वो रात को कहीं गायब हो गया। बहुत दुख हो रहा है यार। एक मिलता है दूसरा गुम हो जाता है, एक मिलता है दूसरा गुम हो जाता है। पता लग रहा दो। और इसको अब दोनों मिल गए, तो हमने सोचा इनको नहर में, बड़ी नहर में आज़ाद करने के लिए जाएं तो बहुत मज़ा आएगा। वीडियो हम स्पेशल बनाएंगे जब बड़ी नहर पे आज़ाद करने के लिए जाएंगे, क्योंकि प्यार दोस्तों ये यहाँ पर डिस्टर्ब हो रहे हैं बेचारे। और जब बचपन में क्या, अभी भी बचपन में कौन से बूढ़े हो गए हैं, ये वाले फूल उतार के बहुत हम इनको ना चूसते थे। इनमें से जो मीठा मीठा रस निकलता है, बहुत मज़े का होता है। कभी आपने भी चूसा ओ यार। तो खैर प्यारे दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं, अगर अभी दीजिए यार।